જો હાથા જો પગથી जा रही है आ धूल हटावनी पड़े डंबर ही नहीं है नीचे डंबर छोटी नहीं है हाथरे नहीं सेट रही है ना टॉक नहीं टॉक दा टॉक के पता करता फोन ने वीडियो लियो पक्की करो बात रोलर थ्रो है हां अंदर जा अरे तो देवजी पटेल ने नाम अपनी कहती हाल आइडल को आप उठे तो पगથી ઉકલે રહ્યો હે પગથી ઉકલે રહ્યો બાવડે જરૂર કોની ના દેવજી પટેલ ને કો ફિલ્મ ની ના હો बराबर हमें वो खराब हो गया